لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا النبي المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وجميع أصحاب المدينة أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يدلو عليهم آياته ويزكيهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مسكر خمر كل مسكر حرام رحمه الله عليه الصلاه والسلام معزز محترم مكرم محتشم بزرگان دین نوجوان علیہ اللہ معصوم بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک تعالیٰ کا قدر عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے آنند میں جو اہتمام مسجد میعراج کمیٹی کے تمام حضرات اور خطیب جناب حافظ وغاری خالد نقشبندی صاحب کے خلافت ضروری اور آپ تمام ہی حضرات بہت بہت قابل مبارکباد ہیں کہ الحمد للہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرمایا کہ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ شان اور عظمت کو ہم بیان کریں اور اس کی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت کو سن کر ہم اپنی زندگیوں کو بہتر بنائیں یہ بڑی سعادت زندگی کی بات ہے الحمدللہ اور جہاں پر ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں پر اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں اور یقیناً یہ ہمارے اس مقام اور اس بستی کے لیے نجات کا ذریعہ ہو گیا عدیلان محترم اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے بڑا احسان عطا کیا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا فرمایا کہ وہ سعادت ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ اکرام کی آرزوئیں نہیں ہوتی انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آرزوئیں کی ایسے انعامات ایسے کرامات اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمائے وصلی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان عزت پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا مومنوں پر احسان فرمایا کیوں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کے لیے ایک ایسا انتظام پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکوز فرمانے کے ذریعے سے فرمایا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو مرکوز فرما کر احسان فرمایا کیوں احسان فرمایا کہ دینان کو طرف کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر برائی مخلوق ہوتی تو پھر ہمارے جو حالات زندگی ہے ان کو ہم سمجھ نہ پاتے کیونکہ نورانیت کے تقاضے جدا ہوتے ہیں اور انسانیت کے تقاضے جدا ہوتے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیں اور اللہ نے ایسی شان عطا فرمائی کہ نورانیت میں بھی آپ کے جسم کے ساتھ ہیں اور انسانیت میں بھی آپ کے جسم کے ساتھ ہیں کہ ساری مخلوقات نے جو عظمتیں اللہ نے ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی کسی کو ایسا مقام اور مرتبہ نہیں ملا اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام میں سرداری ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا سید الانبیاء بنایا اور اسی نسبت سے آپ کی امت کو سید الامم کا لقب حاصل ہوا کہ آپ کی امت تمام امتوں میں سرداری کی حیثیت رکھتی ہے سب سے اعلیٰ سب سے ارفع عدیلان محترم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک گوشے کے لیے کسی ایک خطے کے لیے کسی ایک مقام کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے
अल्लाह ताला ने हमारे नबी की शान और अज़मत को इसी उन्नति इसी निफ़त का फरमाया। कुरान कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको सारी कायनात के लिए रहमत बना कर रहे हैं, सारी कायनात। अदीना ने मोहिना जो मुझे कुरान मौलाना की जानिब से नसीब हुआ है फरमा गया कि नशा और अशिया की तबाह तारीख को बयान करना है। मदीना ने मोहतरम हमें कुरान और हदीस की रोशनी में क्या हुक्म मिलता है उसको मैं आप में इंशाअल्लाह करने की कोशिश करूंगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है वलाए कायनात हम तमाम का बैठना और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोशों को सुनना आखिरत के लिए जरिया बनाए, हमारी निजात के लिए अल्लाह ताला का किला बनाए। मदीना में मोहतरम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर मबूस हुए, मकसद क्या था? सारी इंसानियत को निजात हासिल किया जाए, सारी इंसानियत लग तोड़ रही जहालत का बिल्कुल आम दूर दौरा चला आ रहा था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रब तबारक तआला ने मबूस फरमाया ऐसे मौके पर कि जहाँ पर ऐसे फितने और फसाद दुनिया में बरपा थे और शराब और नशे इस कदर आम थे जिसे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल खबाइस का नाम दिया। ये तमाम बुराइयों के सबसे बुरी जो बुराई है वो है शराब। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज हुए ताकि सारी इंसानियत को गंदगी से पाक करें, सारी इंसानियत को आप नशे आवर चीजों से पाक साफ सुथरा करें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल हया व ईमान, हया ईमान, ईमान हया से। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अतहुरु बिस्मिल्लाह ईमान, कि हम हमारे बच्चों को बचपन ही में हम ये तालीम देते हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मुबारक याद दिलाते हैं, उन्हें ये बताते हैं कि पाकीज़गी सफाई नजाफत ये हमारे ईमान को अहमियत देती है, हमारे ईमान का हिस्सा है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में मबूस रहे सारे आलम में गंदगी फैली थी, सारे आलम नशे में नशे हुए, किसी को किसी चीज का नशा, किसी को किसी चीज का नशा। आज हम देखते हैं कि दुनिया में सारी दुनिया का जायजा लिया जाता है तो नशावर जो चीजें 500 से ज्यादा मुफरदात हैं, मुरक्कबात हैं, जिनके जरिए से दुनिया में लोग नशा कर जाते हैं। वदीना ने मोहतरम नशे में डूब कर अपनी जिंदगी को हलाक और बर्बाद बर्बादी की तरफ ले जाते हैं, जबकि इस्लाम हमें ये तालीम देता है कि हम अपनी सेहत की हिफाजत करें, अपने माल की हिफाजत करें, हम अपने माल को भी जाया ना करें, हम अपनी सेहत को भी जाया ना करें। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मबूस होना हमारे बदन को भी तकवीत देने का जरिया है, हमारी रूह को भी पाक करने का जरिया है, मिन जुमला तमाम खराबियों से निजात आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तशरीफ लाना सारी दुनिया को जिंदगी अता करता है, पड़ती हुई दुनिया को जब तोड़ती हुई दुनिया को हयात की जादवानी अता करता है। मदीना ने बोला आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए अब उसके बाद जब आपने दीनी तालीम और कुरान पाक के अहकाम को आपने उम्मत के सामने पेश किया, वो मक्के मुकर्रमा का ये जमाना था कि लोग शराब नोशी में इस कदर खौफ होते थे कि उनकी कोई तकरीब होती कोई ऐसी महफिल बगैर शराब के नहीं होती, यानी छोटी महफिल हो या बड़ी महफिल हो कोई भी महफिल होती थी घर की वो शराब को शादी कर सकते और बगैर शराब नोशी के उनकी महाफिल ना होती ना। वजीरा ने मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला ने हमारा नाम सबसे पहले कुरान
बयान करता है शराब की हरमत को और नापसंदीदगी को उसकी कराहत को अल्लाह तबारक व तआला ने आयत मुकद्दस में फरमाई। आ करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब सामने सुनाया फरमाया उसके सामने रखा उन आयत मुकद्दस का असर ये हुआ कि बहुत सारे सहाबा यानी अकाबरीन के सहाबा थे इब्तिदाई से नशा और शमन से वो अपने आप को बचाए लेकिन मक्के मुकर्रमा का मिजाज जो जो था अरब का शराब नोशी का और उन्होंने अक्सर असहाब शराब के नशे में डूबे हुए होते जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई अक्सर सहाबा इकराम ने शराब से किनारा पेशाब किया उसके बाद हदीस मुबारक में आता है फिर शराब की दूसरी आयत नाजिल की गई और उसकी हुरमत को बयान किया गया कि आप शराब की मदद तपुस वाला फरमाया गया कि जब तुम नशे की आलम में हो तो नमाज के कबूल ना तो रुक दिया गया कि नमाज जब आप पढ़ने के लिए आए तो हालत में नशे में आप ना क्यों उनको पाबंदी करा दिया गया। 55 से 55 तक वो अपनी उम्र को नशे आवर चीजों में उन्होंने रखा है और आम बात पहले अलग की रोका गया। उसके बाद जब वो आदि हो गई अल्लाह तबारक व तआला ने हतमी ऐलान फरमाया कि अब शराब की हुरमत तुम्हारे लिए है अब शराब तुम्हें हर किसी से बात नहीं करनी है बल्कि ये हराम है। अलीदा ने मोहतरम उसके बाद ये हुआ कि मदीने मुनव्वरा की गलियों में मदीने मुनव्वरा की नालियों में तमाम सहाबा इकराम जो शराब पिया करते थे तमाम शराब से ऐसी किनारा कशी ऐसे पाक और साफ हो गए कि उन्होंने सच्ची तौबा उन्होंने कर ली और शराब से आप को बिल्कुल पाक और साफ हो गया। अली नाम मोहतरम इसके बाद दौर चलता गया चलता गया आप अहदरीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाना 1450 साल गुजर चुके 1445 हिजरी से और आज हम आलम देखते हैं कि बहुत सारे हजरात नशा और नशीलों का इस्तेमाल करते हैं इन चीजों की जैसे जमाना आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर होता जा रहा है कितने फसाद बढ़ते जा रहे हैं। एक बुजुर्ग का वाकया बताते हैं मैं आगे बढ़ूं कि एक आबिद थे बहुत ज्यादा इबादत में अपना वक्त गुजारते थे आदि से मुबारक बुजुर्गान ने दी कि अखबार में आता है मौलवी क्या फरमाते हैं इस बुजुर्ग के हालात जिंदगी को लिखते हैं बताते हैं कि बुजुर्ग के करीब एक औरत आती है और गुनाह के इरादे से आपको आपके सामने पेश करती है और यकीन लिखते हैं कि वो बुजुर्ग उसका इनकार न दे उसे कबूल नहीं फरमाती और उसको धिक्कार देती है उसको मलामत करती है और अपनी महफिल से निकाल देती वो चली जाती है। उसके बाद एक अरसा गुजरता है वो बुजुर्ग के जहन में ये ख्याल आता है कि अगर उस वक्त मैं गुनाह कर लेता उसके बाद तौबा हो कर लेता तो अल्लाह तबारक तआला उस गुनाह को माफ करने का साबिर है माफी हासिल हो जाती है। जब ये ख्याल उनके दिल में आता है उसके बाद वो अपने नफ्स की शरारत पर नादिम होती है खूब गिरियाजारी करते हैं और अल्लाह वालों की महफिल में जाते हैं और जाकर अपनी इस हालत को बयान करते हैं कि ऐसा ख्याल मेरे जहन में आया तो अल्लाह ने मोहतरम अल्लाह वाले बयान फरमाते हैं इसकी वजह यह है कि जब जमाना अल्लाह के नबी के करीब था तो तुम्हें वो ख्याल गुनाह का ना आया और जब अल्लाह के नबी से कुछ वक्त और दूर हो गया तो ये फितने का ख्याल तुम्हारे जहन में आया। मदीना गिरामी जितना जमाना आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर होता जा रहा है इतने फसाद कम होते जा रहे जो गुनाह उस वक्त पहाड़ की मानी थे आज हम जर्रे की मानी बोले समझ रहे आज आलम हम देखिए कि शराब नोशी और बिन जुमला नशा आवर चीजें जो हो रही उसमें जमाना डूबा हुआ जमाना जो बेहजारी वो आज हम हयात बेहजारी नहीं समझ बल्कि आज हम देखते हैं कि हमारी तकारीब का आलम यह है कि जब कुछ अरसा हमारी तकारीब का गुजरता है कुछ वक्त गुजरता है उसके बाद जो हया के पर्दे हैं वो उठा दिए जाते हैं और पर्द और औरतों का इख्तिलात होता है और दोनों आपस में बैठकर तकारीब में बेहयाई के साथ एक दूसरे के सामने नुमाया अपने आप को पेश करते हैं
क्यों? क्योंकि आज हमारे अंदर वो एहसास खत्म हो चुका है, उनके वक्त कयामत के करीब जा रहा है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर होता जा रहा है, इतना दूर हो रहा है कि तेरे फसाद कितने आम होते जा रहे हैं। तो नशा आवर चीजों के ताल्लुक से हदीस मुबारक में आता है, एक सहाबी रसूल यमन से तशरीफ लाए और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नशे के ताल्लुक से हमारे पास एक अनाज से एक मशरूब तैयार किया जाता है और उसे मुज़ मीम ज़ुआत रवान मुज़ एक अनाज वहां पर होता है, उससे एक मशरूब बनाया जाता है और वहां पर हम महाफिल में मजालिस में उसको हम आप अपने मेहमानों को जरिए उसके जरिए से ज़ियाफ़त कराते, उस मशरूब के जरिए से हम उसकी ज़ियाफ़त कराते। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यमन से आए हुए सहाबी रसूल ने पूछा क्या ये जायज है या नाजायज, यानी ये हराम है या हलाल है। तो जाने मोहतरम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या वो जायज तरीके से उस मशरूब को तैयार किया जाता है लेकिन उसके पीने के बाद क्या नशा की हालत तारी होती है नहीं तारी, नशा आता है या नहीं आता। तो सहाबी रसूल ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस मशरूब को पीने के बाद हमें नशा हमारा तारी हो जाता है, हमारी अकल जाहिर हो जाती है और हम पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो जाती है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी रसूल से फरमाया ये हराम है, कहिए हराम, हर नशा आवर चीज हराम। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया कि हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरूद शरीफ के किस मुबारक है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के बाबरकत इस बात पर की पूछी की है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि शहद से एक मशरूब तैयार किया जाता है उसका हुक्म क्या है। ये देखिए ये दरअसल असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और महदुल मोमिनीन का और अलेवन के बाहर कई सवालात करना उम्मत के लिए रहमत है कि ता कयामत तक के लिए आने वालों को ये पैगाम दे दिया कि उन्होंने ये सवालात और पूछकर उम्मत पर एहसान फरमाया ताकि पता चल जाए कि नशा और चीजें क्या है। हम क्या समझते हैं कि शराब शराब को क्या होता है, शराब के अलावा भी आज बाजार में 500 से ज्यादा ऐसी चीजें हैं कि जिनसे नशा तारी होता है। तो ये आयते कुलिया बताया गया कि जिस शय में हमें नशा आता है बस उसका इस्तेमाल हमारे लिए खराब है। आप समझ रहे हैं कि जिस शय से जिसके इस्तेमाल से नशा हम पर तारी हो जाता है बस ये आयते कुलिया है वो हमारे लिए खराब है, बस उससे हमको बचना है, हमको उससे दूर रहना है क्योंकि इसमें हमारी सेहत का ज़िया है, हमारे माल का ज़िया है, हमारे सेहत का नुकसान है और हमारा माल भी खराब हो रहा है। तो जीना ने बोल रहा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उस मशरूब के हवाले से पूछा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शहद तो ये क्या है, हलाल है और तमाम मशरूबात में सबसे बेहतरीन मशरूब है, तमाम पी जाने वाली चीजों में सबसे बेहतरीन चीज और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद फरमाया और इसके हवाले से क्या बात बताई गई कि जब मक्खियां और शहद की मक्खियां जो फूलों से रस चूसती है और चूस कर जब वो छत्ते में लाकर उसे पहुंचाती है तो मीठे कैसे होता है। जब पूछा गया कई बार हमें मिलती है कि जब वो फूलों के रस को मुख्तलिफ फूलों से रस जब वो निकालती है और किसी का पीला होता है किसी का और किसी का जायका जुदा जुदा होता है लेकिन वो जब रास्ते में आती है तो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुरूद भेजती है तो दुरूद की बरकत से वो रस क्या हो जाता है, मीठा हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके बोल में आपकी गुफ्तगू में अगर मिठास पैदा हो जाए तो फिर हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजा करें। जो जितना दुरूद हमारे हबीब पर भेजेगा जितना एहतमाम दुरूद पाक का करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसकी जबान में उतनी मिठास पैदा करता है, उसके अल्फाज में उतनी मिठास अल्लाह पैदा करता है। चले आगे बढ़ने से पहले एक मरतबा दुरूद शरीफ का नजराना पेश फरमाते हुए आगे बढ़े।
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه افضل صلواتك وعلى ال محمد وعلى ال محمد. وديانه محترم نشا ये हमारे लिए हराम करार दिया जाता है और आज हम देखते हैं कि हमारा माशरा कैसे आज नशा और चीजों का आदि होता जा रहा है, जिनमें एक आम सी चीज है जिसे हम गुटखा कहते हैं, सिगरेट, ये आम सी चीज है, तंबाकू, बहुत सारे उलमा इकराम ने इसे गुरु ही हराम किया, लेकिन आप देखिए कि क्या ये चीजें हम इस्तेमाल करके हम मस्जिद में आ सकते हैं, जबकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक क्या है, फरमाया कि आपके अगर कोई कच्ची प्याज इस्तेमाल करता है, लहसुन इस्तेमाल करता है, तो वो लहसुन और अच्छी प्याज इस्तेमाल करता मस्जिद में नहीं आ सकता। वजह क्या है? क्योंकि इनके इस्तेमाल से हमें एक वो पैदा हो गया खराब हो, और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, मुझे इस दुनिया में तीन चीजें सबसे ज्यादा महंगा है, तीन चीजें सबसे ज्यादा महंगी है, कौन सी? सबसे पहले फरमाया जाता है आप निशान फरमाते आदर, अदर यानी खुशबू, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा महंगा है, और आप फरमाते हैं कि नमाज, नमाज मेरे लिए सबसे ज्यादा महंगा है, आका ने दुनिया में नमाज को बहुत पसंद फरमाया, और तीसरी चीज आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नेक और सारे बीवी मुझे बहुत पसंद है, तो तीन चीजों का जिक्र हमें मिलता है, तो खुशबू जो है ये नजाफत से, पाकीजगी से, सफाई और सुथराई से, क्योंकि जब आप गंदी चीजें इस्तेमाल करते हैं, नापाक चीजें इस्तेमाल करते हैं, तो आप इबादत से महरूम कर दिए जाते हैं। आप देखेंगे जितने अक्सरियत हमें शराबियों की नजर आती है, आप देखिए शराबियों के जितने शराबी हमें नमाज पढ़ते हुए नजर आते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला इस गुनाह की वजह से, इस हराम के इस्तेमाल की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अपने घर की आने की इबादत से, रियाजत से महरूम कर देता है, दूर कर देता है। और आप देखते हैं कि हम अब यहाँ पर जितने हजरात हैं, कितने हजरात यहाँ पर गुटखा खाने वाले, आप क्या हैं सर? आपको एक भी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो गुटखे खाने वाले हैं अल्लाह ताला उन्हें अपने घर की आने की इबादत से महरूम कर देता है। आप सिगरेट नोश करने वाले, आप देखिए कितने ऐसे हजरात हैं महरूम ही इबादत से, तो अल्लाह तबारक व तआला तौफीक उन्हें नहीं देता, अल्लाह ताला उन्हें बख्शीश का जरिया उनके लिए अल्लाह ताला नहीं बनाता। अजीजा ने मतलब फिर हम उनकी जिंदगी का जायजा लें कि ये इस्तेमाल करने वाले आज मौजूद हैं, आपको हर जगह भूखा दस्तियाब है, गली गली ऊंचा ऊंचा आपको यहाँ मिलता है, और इसकी मजली का हम देखते हैं कि 50 रुपए में किसी मुकाम पर 10-15 आपको मिलती है, और हमारे बहुत सारे भाई इस लालच में इतने बड़े हुए हैं, और बाद हजरात जो दूसरे काम आम काम जो करते हैं, जैसे किसान के तौर पर सवारी, ऑटो वगैरह के चलाने वाले हैं, और फल फरोख करने वाले जो हजरात हैं, और कलर का काम करने वाले हैं, और भी जो ना इसी तरीके से जो दूसरे रोजगार के जरिए बनाए हैं, उन हजरात में हम गुटखे का चलन आम पाते हैं, और उसके वजह से आज हमारा माशरा, क्योंकि इसमें सेहत का जिया और इबादत से महरूमी है, दो चीजें में नजर आती है, तो आप जो हजरात हैं अब यहाँ पर पूरे साफ सुथरे पाक सात हजरात जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर की मेहमान नवाजी के लिए चुन लिया, आप जितने हजरात हैं ये ज़ुयूफ़ुर रहमान के ज़िम्मे में शामिल हैं, आप तमाम हजरात अल्लाह के मेहमान हैं, और इस मुकाम पर बैठे हैं अल्लाह के मुकद्दस और पाकीज़ा साफ सुथरे घर में बैठे हैं, तो हम देखते हैं कि जो पाक और साफ होता है, नजाफत को अख्तियार करता है, अपने मुंह को साफ सुथरा रखता है, अपने लिबास को साफ सुथरा रखता है, अपने जाहिरी रख रखाव को साफ रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनियावी और उखरवी इज्जतों से सरफराज फरमा रहा है। यहाँ पर आए इसका मतलब आप तो सिर्फ दुनियावी इज्जतें मिलेगी नहीं, इसके अलावा अल्लाह ताला आपको आखिरत की भी इज्जत अता फरमा रहा है, आप क्या कहलाएंगे? आप नमाजी कहलाएंगे, आप यहाँ पर भी जिस मकाम पर भी बैठेंगे आपका तारुफ नमाजी के जरिए से होगा, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो जवान हो, चाहे वो जवान हो।
जिंदगी के किसी भी गोशे में किसी भी हिस्से में हम जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन आपको माशरे में कदर की वजह से देखा जाता है। ये बरकत है अल्लाह की घर से बेजबत है, अल्लाह की घर से लोग हैं। अजीना ने मोहतरम, हमें जरूरत है कि हम हमारे आस पास हमारे पड़ोसियों में हमारे रिश्तेदारों में अगर कोई हजरात गुटके का इस्तेमाल करते हैं, सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं और नशा आवर चीजों का इस्तेमाल करते हैं, तो हमें भी उन्हें रोकना है। क्योंकि कुरान कहता है कुंतु खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिलमारूफ वतनहूना अनिल मुनकर। ये हमारी पहचान और शिनाख्त बताई गई है कि तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो और तुम्हारी खुसूसियात क्या है, कि तुम भलाई की तालीम देते हो और बुराई से ना, और बुराई में सबसे खबीस जो बुराई है वो नशा आवर है। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि एक शख्स बहुत बड़ा आदमी था और उसके पास एक नापाक इरादे से खातून आती है और उसकी गर्ज ये थी कि किसी तरह से आप लोगों को गुनाह में मुबतला कर देगा। इसमें गुनाह क्योंकि जो नेकोकार होते हैं उन पर हमले होते हैं, उन पर क्या होते हैं हमले होते हैं, तरह तरह से उनको आजमाइश में मुबतला किया जाता है, उनसे इम्तिहान लिए जाते हैं। मदीना में मोहतरम अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि वो आबिद जो बहुत ज्यादा इबादत में मसरूफ रहते थे और इबादत की वजह से उनका चेहरा बड़ा नूरानी था, अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ा हुस्न उन्हें अता फरमाया था। क्योंकि जो बच्चे नमाज पढ़ते हैं, जो नौजवान नमाज पढ़ते हैं, तो आप उनके चेहरों का मुशाहदा करें कि उनके चेहरे क्या होते हैं, नूरानी होते हैं। जो हजरात नमाज पढ़ते हैं उनके चेहरे नूरानी होते हैं, क्यों? क्योंकि वो पाकीज़गी को इख्तियार करते हैं, सफाई को इख्तियार करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला नमाज की बरकत से उनके जाहिर को भी पाक करता है और उनके बातिन को भी पाक करता है। तो अदीना ने पहुंचा क्योंकि रिवायत में आया है, एक मर्तबा दुरूद शरीफ का नजराना पेश फरमाया, आगे बताऊं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अफजल सलावात व अदद मा मिनात व बारिक वसलम। जब एक बंदा वजू के लिए आता है, नमाज के लिए वजू करता है और जब मस्जिद में दाखिल होता है और उसके नामे आमाल में गुनाहों का अंबार होता है और फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला ये बंदा तेरे दरबार में आ रहा है नमाज के लिए, लेकिन इसके नामे आमाल में गुनाह, क्या किया जाए? अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से फरमाता है इसके नामे आमाल में जितने गुनाह है उसको उठा लो, क्योंकि मेरे दरबार में नमाज के लिए आया है। तो इस हालत में आए कि वो गुनाहों से पाक हो जाए, उसके गुनाह हटा दिए जाते हैं। और जब नमाज मुकम्मल कर लेता है, नमाज मुकम्मल करने के बाद फरिश्ते पूछते हैं रब से, मौला अब नमाज अदा हो गई है, अब ये बाहर जाना है, अब इसके जो गुनाहों का अंबार है टोकरा है वो इसको क्या करें, वापस के ने अपने अमल में दाखिल कर दे। तो अल्लाह तबारक व तआला हुक्म फरमाता है, ऐ फरिश्तों जब इसके नामे अमल से गुनाह तुमने नमाज से पहले हटा दिए थे, तो इस नमाज की बरकत से इसके तमाम नामे अमल का तमाम दफ्तर से सुन जाता था, अब फिर से वापस जाना नहीं है, इस नमाज की बरकत से इसे पाक और साफ कर दिया गया। तो हमें सिर्फ जाहिर नजर आता है कि इसने वजू किया, चेहरा चमक रहा है, इसके सर को इसने मसाह किया, इसके जहन को अल्लाह ताला ने सुकून और राहत अता फरमाई, अब आया है मस्जिद में साफ सुथरे मुसल्ले पर ये नमाज अता कर रहा है, ये किरण सुन रहा है, इमाम साहब की रुकू कर रहा है, सुजूद में अपनी पेशानी को इसने बड़ी इज्जत के सारी के साथ में झुकाया है और सुभान रब्बिल आला की सदाएं बुलंद कर रहा है। तो जिस तरीके से हमें इसका जाहिर पाक और साफ नजर आता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे कई गुना ज्यादा उसके बाद को पाक और साफ करता है। तो अदीना ने मतलब हम देखिए कि ये जो इबादत प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से हमें जो अता हुई है वो हमारे जाहिर को भी पाक करती है, हमारे बातिन को भी पाक करती है। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की ये खुसूसियत फरमाई है, कुंतुम खैरा उम्मती, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरों के लिए बना रहा है, और तुम्हारी खुसूसियत, तुम्हारी पहचान, तुम्हारी शान क्या है कि तुम क्या करते हो, भलाई की तालीम देते हो और बुराई से रोकते हो। तो यहाँ पर जितने हजरात हैं अल्हम्दुलिल्लाह नशावर चीजों से पाक हो सकता है, कोई शराबी नहीं है, कोई गुटखे का आदि नहीं है, कोई सिगरेट का आदि नहीं है,
मां की जो बुढ़ाई बाहें हैं, जो गुटके की आती है, शराब की आती है, पर ये लाजिम होता है कि हम हमारे भाइयों को मोहब्बत के साथ बुलाएं, हम उन्हें बुलाएं, हम उन्हें नमाज की दावत दें, हम उनका हाथ पकड़कर जब अदा होती है कामयाबी की दावत दी जाती है, याला सलाम याला फलाह की सलाहें मंजिल से होती है और दावत हम उन्हें दी जाती है, तो हम आपके आंखों का हाथ पकड़ लाए। और जो हमारे भाई गुटके की आती है, यकीन जाती है जब वो वजू करेंगे तो पाकीज़गी उन्हें नसीब होगी, और जब वो आएंगे यकीनन नमाज पढ़ेंगे तो उन्हें इत्मीनान कल्बी नसीब होगी, क्योंकि नशा इसीलिए किया जाता है कि हम उसके जरिए से अपने आप को बेनियाज कर दें। वो एक नशा जब तारी हो जाता है तो एक ऐसी उदूदगी की कैफियत उस पर तारी हो जाती है, वो उदूदगी की कैफियत के लिए बार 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 को नशा करता है। और आज हम देखते हैं यहाँ पर जितने आदमी हैं जानते हैं कि गुटके के जो आदी हैं वो कैंसर के आदी हो, और ऐसे कितने हमारे अजीज वकारी, कैसे हमारे रिश्तेदार, हमारे पड़ोसी कितने मौत के मुंह में सिर्फ और सिर्फ गुटके की आदत की वजह से चले गए, जिसकी वजह से हमारी बहनें बेवा हो गई, हमारे बच्चे यतीम हो गए और माओं की गोद क्या हो गई, महरूम हो गई औलाद की वजह से। तो हम पर लानत है कि हम हमारे भाइयों को इस बुरी लानत से हम निकाल। ये माह रबी उन्नूर का असमत वाला महीना है, मदीना ने पहुंचा इस माह मुबारक में हम अहद करें कि हम के नशा और नशीलों से अपने आप को हम महफूज रखेंगे, हम बचाएंगे, हम खुद भी उनके करीब न जाएंगे और साथ ही साथ हमारे नौजवानों को भी हम महफूज इससे करेंगे। बहुत सारे हजरात का लेकर हमें आता है कि तालीम याफ्ता लोग, क्योंकि नशा और चीजों की जो तादाद है 500 से ज्यादा बताई गई, ये गुटखा बहुत सारे हमारे जो तालीम याफ्ता लोग नहीं वो इस्तेमाल करते, तालीम याफ्ता लोगों के लिए बहुत अलग अलग चीजें नशा और की मायने की। और आज हम देखते हैं कि कॉलेज खोलेंगे ऐसे लोग नशा और चीजों की सेल करते, वहां पर फरोख करते जिसमें जर्स है, जिसमें गांजा, और नौजवान मासूम बच्चे जो 18 साल 20 साल वो एक बार छुट्टी के मौके पर उसको इस्तेमाल करते हैं, अब उसके बाद फिर दो बार हफ्ते में एक बार ये बार ऐसे ही होते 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 वो उसके आप ही हो जाते हैं। और बड़ी मुश्किल के साथ उनके माँ बाप बड़ी राहत अपनी मेहनत की कमाई के साथ उनको तालीम के लिए रवाना करते हैं, कॉलेजेस में वो पढ़ते हैं और माँ बाप की उम्मीदें उनसे वाबस्ता होती है कि नौजवान जब तालीम याफ्ता होंगे तो कुछ काम करेंगे, कुछ नौकरियां हासिल करेंगे और अपने रोजगार को बढ़ाएंगे और माँ बाप के लिए ये लोग जरिया बनेंगे। उनका इंतजाम था वजीना ने बहुत काम करने की भूमिका क्या है, बहुत सारे हमारे नौजवान जब इसके आदि हो जाते हैं नशा पर अपनी जिंदगी बर्बाद करते हैं और उनका आलम ये होता है कि वो दूसरों के सहारा बनने के बजाय माँ बाप का सहारा उस वक्त में भी उन्हें हासिल करना सकता है, और बगैर माँ बाप के सहारे के, बगैर अहल वयाल के सहारे के वो किसी काम के हामी नहीं होते, क्योंकि नशा जब इंसान पर तारी हो जाता है, नशा का बच्चा आदि हो जाता है तो उसके उसके आधा सारे बदन में कमजोर हो जाते हैं, अंदर से वो खुड़कड़ा होता चला जाता है, एक बुराई होता रहता है, हजारों तरह की बुराई, हजारों तरह की। और आज हम देख रहे हैं कि उन बुराइयों की वजह से जो खानदानी निजाम है ये खोखला होता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है, बर्बाद होता जा रहा है। तो आज हमें जरूरत है कि मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मौके पर, आहा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिरासत के मौके पर हम क्या करें, हम अपने आप को भी इन बुराइयों से, नशा और चीजों से बचाएं, अहद कर लें कि ता हयाती जिंदगी हमारी जिंदगी में कितनी परेशानियां, कितनी ही मुसीबतें, कितने मुश्किलात क्यों ना आए, हम कभी नशा और चीजों के करीब नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नापसंदीदा चीजें, इसीलिए अल्लाह के नबी ने इसे हराम फरमाया। अजीजाने गिरामी, फरमाया गया जितनी नशा और चीजें होती है इनमें कोई खैर नहीं है, इसमें कोई भलाई नहीं, इसमें सिवाय नुकसान के और कुछ नहीं। तो ये जितने मासूम बच्चे आज अहद कर ले कि ये अब तो मदारिस में और मकातिब में और स्कूल्स में पढ़ते हैं छोटी छोटी जमातों में, अल्हम्दुलिल्लाह
लेकिन जब ये बड़े होंगे जवान होंगे तो कभी नशा आवत गंदी चीजों के करीब हरगिज नहीं जाने, हरगिज क्या करेंगे गंदी चीजों के करीब नहीं जाने नहीं, बाकी सारी चीजें इस्तेमाल करें, साफ सुथरी चीजें इस्तेमाल करें। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तरीके हैं, जो बताई गई चीजें, उनको हम इख्तियार करें। उसमें सहज है, उसमें ताकत और कुव्वत है, उसमें आपकी दुनिया बेहतर है, उसमें आपकी आखिरत बेहतर है। अगर आप हमें कोई उठकर खड़ा हो और ये कहें कि मैं खजूर खाने का आदी हूँ, जो खजूर का इस्तेमाल करता है, जो खजूर खाता है, अल्लाह तबारक व तआला हर खजूर खाने को अल्लाह ने किया था फरमाता है। क्यों? क्योंकि तमाम फलों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर पसंद है, खजूर पसंद है। तो हम देखते हैं कि जो खजूर का इस्तेमाल करेगा, क्योंकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन चीज है, तो जो इसको इस्तेमाल करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे ताकत भी अता करेगा, वधि भी अता करेगा और उसको नेकी भी अता फरमाएगा। और अगर किसी को अपनी ही माना इस वजह से खजान से मोहब्बत है कि अल्लाह के नबी ने से पसंद फरमाया, अल्लाह के नबी की सुन्नत मुबारक है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दाना खजूर का इस्तेमाल करते या तीन दाने इस्तेमाल करते या पांच दाने, ताकत में आप खजूर का इस्तेमाल करते और इस गर्ज से वो भी सुन्नत समझ कर उसको अगर इस्तेमाल करेगा तो इसके खाने पर भी उसे अल्लाह ताला दुनिया में ताकत और कुव्वत के अलावा आखिरत में सवाब से सफा अल्लाह तबारक व तआला उसके दर्जात में बुलंदी अता फरमाता है। क्योंकि हदीस पाक है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाता है, मन अहब्ब सुन्नती फकत अहब्ब, जिसने हमारे नबी की सुन्नत से मोहब्बत की गोया तो उसने हमारे नबी से मोहब्बत फरमाई। क्या उसने हमारे नबी से एक कसौटी एक मीजान तय कर दिया गया कि हमारे नबी से मोहब्बत करने की बात जो करता है तो उसके लिए ये लाजिम है कि हमारे नबी की सुन्नत से मोहब्बत है। अब एक शख्स है दाढ़ी काटता है और दाढ़ी काटकर ये दावा करता है कि मैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूं, तो आप बताइए क्या ये उसका दावा पानी कबूल होगा? क्योंकि उसमें दलील पाई नहीं जा रही, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हर हफ्ते या हर महीने ये क्या कर रहा है, उसे काट रहा है, उसे अपने बदन से अपने जिस्म से निकाल रहा है, वसीता ने बहुत रहा। अब उसे क्या कहेंगे? उसे सच्चा आशिक रसूल नहीं कह सकते, क्यों? वो हमारे नबी की सुन्नत को कतल कर रहा है, सुन्नत को निकाल रहा है। जबकि बताया गया कि इस सुन्नत पर अगर कोई अमल करता है तो अगर रात में सो रहा है तभी अल्लाह ताला नहीं कहता है, वो खाना खा रहा है लेकिन उसके चेहरे पर सुन्नत सजी हुई है, अल्लाह ताला उस खाने को अता फरमाता। तो दिन हो या रात हो, दिन की हालत है रात की हालत है, इस सुन्नत से वो जुड़ा हुआ है और उसकी बरकतों से मारा हुआ है। ने आपको मदारिस में, मकातिब में और शबीने में और सुबह असाहिया में सबाहिया में आपको दुआएं याद दिलाई जाती है। मकसद क्या होता है? खाने की दुआ, खाना खाने के बाद की दुआ, पानी पीने वक्त की दुआ, आपको ये तमाम बातें आपको अहदीस मुबारक याद दिलाई जाती है, दुआएं याद दिलाई जाती है, अस्कार याद दिलाई जाती है। मकसद क्या है? वजीदा ने बोला मकसद ये है कि हमारे बच्चे खाना खाने से पहले दुआ पढ़ ले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करे। जो अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल पैदा होता है अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की हिफाजत करता है, अल्लाह तआला क्या करता है उसकी हिफाजत, उसकी हिफाजत। और जब वो खाना खाने के बाद दुआ पढ़ लेता है फिर उसकी हिफाजत होती है, क्योंकि फरमाया जाता है कि जो बिस्मिल्लाह कहकर जो खाना खाता है, जो भी चीज उसके पेट में जाती है वो हर तरह के जर से हर तरह के नुकसान से बचा के जाती है, क्योंकि वो खाने से पहले क्या कर रहा है? अल्लाह का नाम ले रहा, बिस्मिल्लाह के साथ आ रहा। अब ये बताइए बिस्मिल्लाह किसने सिखाई? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। खाने से पहले क्या करें? आप अल्लाह का नाम बिस्मिल्लाह। फिर खाने के बाद बहुत असर की दुआ, कम से कम अगर आपको पूरी दुआ याद नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अफ़अमना व सक़ाना व जअलना मिन अल-मुस्लिमीन, कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह
अब जितने हजरात हैं सबको बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह याद है ना, तो दीवान ने कहा अब ये अमल हमारा क्या करेगा, ये अमल हमको अल्लाह की नबी की सुन्नतों के करीब करेगा और अल्लाह के नबी करीब करेगा, क्योंकि सुन्नत हमारे नबी है। और जो नशावर चीजें आप बताइए क्या उनको पीने से पहले हम बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं, हरगिज नहीं पढ़ सकते। अगर कोई शराबी मां हलीदा पीने से पहले हराम काम से पहले बिस्मिल्लाह, ये गुनाह के अंदर दाखिल होगा, क्योंकि पाकीज़ा चीजें जो भी इस्तेमाल होती है उससे पहले हमको चाहे वो खाई जाने वाली चीजें हो चाहे वो पी जाने वाली चीजें हो उससे पहले हमको यार बिस्मिल्लाह कहकर से बात करने का मन किया। तो हराम चीजें नशावर चीजें जितनी भी है ये अमलों की ना शैतान फरमा गया शैतान की अमान से अल्लाह से दूर कर देने वाले अमल से। आप देखेंगे हम पानी पीते पानी पीने से पहले क्या पढ़ते बिस्मिल्लाह पढ़कर पानी देखकर तीन सांस में हम पीते पहली सांस में हम मुख्तसर कलील मकदार में पानी पीते सुन्नत तरीका बताएगा, उसके बाद जब हम दूसरी सांस में पानी पीते थोड़ा सी मकदार को बढ़ाने का हुक्म दिया गया, पहली मकदार में थोड़ा पानी आप ले लिया अब जो दूसरी सांस में आप पानी पी रहे हैं थोड़ी मकदार को बढ़ाने का, तीसरी मकदार में जितना आपका दिल चाहे उतना आपको पानी पीने का हुक्म दिया गया। तो इनका इस्तेमाल हमको क्या करता है, अगर हम पानी अगर देख कर पीते अगर उनमें गंदगी हो अगर उनमें जरासीम हो अगर उनमें छोटे कीड़े हो तो हमें नजर आ जाएगा और हम उनको पीने से क्या होंगे बच जाएंगे और जब बच जाएंगे तो फिर आपको सहम होगा। और अगर आप पानी ना देखकर पिए तो आप देखेंगे कि पानी ना देखकर पीने की सुन्नत आप जैसे कर रही है और ये सुन्नत आपके जिस्म को क्या करेगी नुकसान नुकसान क्योंकि हम पानी बगैर नहीं पीते। तो जब हम पानी पीने की सुन्नत अगर छोड़कर अगर पानी पीते हैं तो ये हमारे सेहत को बिगाड़ देती है नुकसान पहुंचाती है और हमारा हाजमे का निजाम खराब हो जाता है। अब अगर वही चीज अगर हम हराम अगर इस्तेमाल करते हैं तो उसके क्या नुकसान होगा, जबकि जायज चीज पानी अगर हम सुन्नत के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं सुन्नत के खिलाफ पीते हैं तो उसके ऐसे नुकसान हो जाएंगे। और जो हराम चीजें जिसे शरीयत ने हराम करार दिया आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नाराजगी फरमाई इसको इस्तेमाल करने से अल्लाह के नबी ने मना फरमाया फरमाया मेरी इबादत गाहों के करीब ना आए मेरे करीब मजारे सरकार की जहाँ मेरी जिक्र होता है उन महाफिल के करीब ना आने दिया जाए, ऐसी सख्त ऐलानात आए हैं शराब पी कर आते हैं जो नशे आवर चीजों को इस्तेमाल करते हैं वो हर तरह के खैर से महरूम कर दिए जाते हैं। मदीना ने बोल रहा है हम तमाम को अम्र की जरूरत है कि हम अपने आप को पाक और साफ करें। एक मतलब अल्लाह शरीफ का नजर आना पेश है आगे बढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदी व अला आलिही व सहबिही अफजल सलावात व तआल जमालात व तौबा। देखिए सुन्नत में कितनी खैर है कितनी बरकत है। अदीदान मोहतरम हम जब नमाज के लिए आते हैं तो अहनाब के पास हुकुम है कि जब हम वजू करते हैं तो वजू से पहले हम मिसवाक करते हैं और मिसवाक हमारे लिए सुन्नत है। तो हदीस पाक में आता है अगर कोई बंदा बगैर मिसवाक की नमाज नहीं पढ़ता तो जो सवाब अल्लाह ताला उसे अता फरमाता है और वही नमाज अगर वजू से पहले बंदा मिसवाक करकर अदा करता है अल्लाह तबारक व तआला उस नमाज का सवाब 70 गुना ज्यादा अता फरमाता है। तो फरमाया जाता है जब आप मस्जिद में आते हैं तो आपके अतराफ अनाम फरिश्ते होते हैं नूरानी कौन होती नूरानी और अगर आप इमाम हैं आप मुख्तदी हैं आप आ रहे हैं इमाम साहब और मिसवाक कर कर आ रहे हैं तो आप क्या करते हैं नमाज की हिजरत करते हैं और जब आप हिजरत करते हैं तो हिजरत से पहले अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी की सुन्नत पर जब आप अमल करते हैं तो आपका मुंह क्या होता है पाक और साफ हो जाता है। आपका मुंह क्या हो जाता है पाक और साफ। अंदर जितनी चीजें थी वो मिसवाक की बरकत से मिसवाक की सुन्नत से क्या हो जाती है पाक और साफ हो जाता है और जो गंदगी थी वो गंदगी क्या हो जाती है पूरी खत्म हो जाता है। अब उसके बाद जब आप नमाज के लिए आते हैं
तो आपके करीब जाने भाई सीधे खुशा खुशा आपके करीब हो जाते हैं और आपके मुंह से एक ऐसी खुशबू निकलती है जिसकी वजह से एक ऐसी कैफियत नमाज में तारी हो जाती है, एक ऐसा खुशू और खुजू नमाज में शामिल हो जाता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला 70 गुना ज्यादा अजर उसे अता फरमाता है। तो आप देखें पाकीज की कितनी तालीम असलाम देता है प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत और उनकी सलीका से पाक करती है, इसलिए किस मदद रजाकत हटा होती है। तो अजीजा ने मोहतरम अतुहुरु खैरुन अल्लुहु के फाता है कि तहारत तमाम के तमाम खैर है, तमाम के तमाम खैर है। नजाफत पाकीजगी सफाई ये क्या है, पूरी खैर का मंबा है, पूरी खैर का जरिया है। आप देखेंगे कि अगर कोई बंदा शराब पीता है तो क्या उसके करीब बैठना पसंद करते हैं, उससे गुफ्तगू करना पसंद करते हैं, उससे बातचीत करना पसंद करते हैं। अगर हमारी तकलीफ में अगर हमारी दावत में कोई शराबी आ जाए तो हम शर्मिंदगी महसूस करते हैं और हम हमारे अजीज व अकारीब को बोलते हैं कि फलां साहब को ले जाकर इमाम पर दूर बिठा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पूरे हमारे मेहमान है हमारे अजीज व अकारीब। आप देखिए अगर कोई शख्स शराब पीकर अपने घर में आता है तो क्या उसकी माँ उसकी अहले खाना अपने बच्चों को क्या उसके बाप के करीब हटा देती और आपको हटा देती है, क्या तुम्हारे पानी से दूर हो जाओ जाके वहां पर रहता हूँ। आप देखिए ये गंदगी क्या कर रही है, हत्या हाथ कर रही है, हमें औलाद से दूर, हमारे भाई बहनों से दूर कर रही है। आप देखिए कि शराबी क्या माँ बाप के सामने इज्जत के साथ बैठकर बातचीत कर सकता है, आप देखेंगे जो ड्रग्स का आदि है, ड्रग्स लेने वाला है, आप देखिए नशावर चीजों का इस्तेमाल करने वाला है, क्या वो अपने माँ बाप के सामने बैठकर उन्हें नशा अफीम क्या वो ले सकता है, क्या वो गांजा ले सकता है, हरगिज नहीं ले सकता। आप देखेंगे कि गांजे की लत उसको अपने माँ बाप से दूर करती, वो गांजे की लत उसको अपने अहले खाना से दूर करती, वो गांजे की लत उसे अपने बच्चों से दूर करती, उसके बच्चे भी उससे दूर हैं। आप देखिए उनका खाने वाला उनके आर हालात क्या है। मदीना की रानी हम देखते हैं कि बहुत सारे हजरत वो खाते हैं और उस लानत में पड़े हैं, उनके बच्चे भी उनसे दूर हो रहे हैं और इस अमल को कराहत से महसूस करें, कराहत समझ करीब नहीं आते। मदीना की रानी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें मोहब्बत का पैमाना है, हमें दुनियावी सेहत तंदुरुस्ती अता करती है और एक दूसरे के करीब करती है। और जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों से मना फरमाया अगर वो चीजों से हम बचते हैं तो दुनिया में इज्जत हासिल होती है, आखिरत में इज्जत हासिल होती है। और अगर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों से मना फरमाया उन चीजों को हम इख्तियार करते हैं तो दुनिया में जिल्लत हमारा मुकर्रर और खैर से महरूमी हमारी है, बीवी बच्चे दूर होंगे तो अहल आयाल दूर होंगे, तो माँ बाप दूर होंगे, दोस्त अहबाब दूर होंगे, अच्छी महाफिल अच्छी मजालिस से खाली कर दिए जाएंगे, महरूम कर दिए जाएंगे। तो ये ऐसी लानत है जो हमें खोखला कर रही है, हमें इज्जतों से महरूम कर रही है। तो आज की इस मुबारक महफिल में इस मुबारक मुहाम में हम अहद कर लें कि हम हमारे दोस्तों को हमारे रिश्तेदारों को और हमारे पड़ोसियों को अगर कोई ऐसे नशावर चीज़ों का मुंतकिब है, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल करता है तो हम मोहब्बत के साथ उसे रोकने के काम करेगा, हम उसको उस गुनाही से पाक और साफ करने की मेहनत और जद्दोजहद करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि अगर हम अगर उसको कहेंगे कि ये बुराई से बाहर आ जा और मोहब्बत के साथ अगर उसे पैगाम देंगे, हो सकता है कि हमारे कहने से हमारी मेहनत से हमारी कोशिश से अगर हमारा रिश्तेदार हमारा पड़ोसी हमारा करीबी अगर उस लानत से नशावर चीज़ों से अगर पाक और साफ हो जाए तो उसके बाद जिंदगी में जो खैर उसके आएगा उस खैर का सवाब अल्लाह ताला आपको अता फरमाएगा, वो खैर का सवाब। क्योंकि हदीस पाक में आया है कि आप जब नमाज के लिए आते हैं और आते आते आप किसी अपने दोस्त का हाथ पकड़कर नमाज के लिए लेकर आते हैं और जब आपके दोस्त को नमाज अदा करने पर अल्लाह ताला जो सवाब अता फरमाता है लाने वाले के सवाब में बगैर किसी कमी के अल्लाह ताला कोई सवाब अता फरमाता है, कोई सवाब नमाज नमाजी आया है नमाज अदा कर रहा है मिसाल के तौर पर 70 नेकियां उसको मिलती है तो लाने वाले के नामे आमाल में भी 70 नेकियां होती है।
नमाजी के सवाल में कोई कमी नहीं होगी, कोई अल्लाह ताला कटौती नहीं करेगा। तो अजीजा ने गिरामन ये दावा किया और यही तरीका किसका है, हजरत अब्दुल्ला शाह साहब ने कहा रहमतुल्लाह अलहम्दुलिल्लाह। हम देखते हैं क्या तरीका, क्या किताबों में हमें ईमान ईमान का अजीजा ने बोला, क्या यकीन हमारा पैदा होता है। आप देखिए आपके तमाम तहरीरात हमें अमल का पैगाम हमें और हम अपने दोस्त अहबाब को अपने भाइयों को हम क्या करेंगे इस नशा आवर लानत से बचाने की कोशिश करेंगे। और जो बच्चे जा रहे हैं कॉलेज को माँ बाप की सरपरस्तों की जिम्मेदारी बनती है अपने बच्चों का खास ख्याल रखना, क्योंकि रिवायत में क्या आता है नबी से बात अतिकु औलाद को मरा सदा साथ साथ और भी नबी ने और भी आहली दिल की वाकिया पर कुरान के आहा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हसन व इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु में दोनों में कोई एक शहजादे के साथ थे और महफिल मजलिस मुनाफिक की सहाबा इकराम जमा थे। एक सहाबी रसूल सकात की खजूर लेकर खिदमत व बरकत में हाजिर होते थे और खिदमत में पेश फरमाते जो खजूर आए थे हसनैन के बैन में से कोई एक उस खजूर को उठा लेते और उठाकर अपने मुंह में डाल लेते। खजूर तो खाने की चीज है और बच्चों को बड़ी मकबूल चीज है। इस तरीके से आज हमारे बच्चे चॉकलेट की आती है और माँ बाप अक्सर चॉकलेट उनको देते हैं, वाले वाले बाहर जाते वक्त अपने बच्चों के लिए कुछ ना कुछ लाते हैं और हमारे बच्चे भी बड़े शौक से पीली चीजें खाते हैं। मदीना ने गिरा तो उसकी बजाय हम अपने बच्चों को खजूर खिलाने के आदि बना दिए। इसमें शहद भी है और हमारे नबी की सुन्नत भी है और हमारे बच्चों को ताकत और कुव्वत किस नजरिए से नसीब होने वाली है और उनके दांत भी क्या होंगे इससे मजबूत होंगे ना कि खराब होंगे। तो अजीजा ने मतलब कोशिश ये करें कि हम अपनी जिंदगी को सुन्नतों के मुताबिक हम गुजारने की कोशिश करें। तो फरमाया जाता है कि खजूर वो मुंह में जैसे ही डाले आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें करीब किया और फौरन उनके मुंह से खजूर को निकाल दिया और फरमाया कि ये सादात के लिए जाया करे कि ये सादात के लिए जायज नहीं है कि जकात की चीजें को इस्तेमाल करें, उनके लिए पाके जा चुके हैं, उनके लिए साफ सुथरी चीजें हैं। अगर कोई सादात माली तौर पर कमजोर है तो हम हमारे जकात का माल नहीं दे सकेंगे। हमें फरमाया गया कि जो तुम 100 में से 2.5% अपनी जकात के लिए निकालते हो उसके बाद 97.5% जो तुम्हारे पास बचा हुआ है वो पाकीज़ा माल के जरिए से सादात की मदद किया करते हैं। अभी बहुत सारे रकम तुम्हारे पास बची हुई है, तुमने सकात के लिए कितना 2.5% निकाला, 2.5% तुमने निकाला और 97.5% तुम्हारे पास बचा हुआ। तो अगर तुम मुसद के जरिए से अगर उनकी इयानत करोगे उनकी मदद करोगे अल्लाह ताला तुम्हारे मामले में तो सीधा ने मोहतरम हमारे लिए लाभी है। जिस तरीके से आपा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हसनैन करीमैन के मुंह से जैसे जकात का खजूर निकाल कर हमें तालीम दी, ये तरबियत हमें बता दी कि हमारे बच्चे क्या चीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो शरीयत मुतहरा की रोशनी में जायज है या नाजायज है, हलाल है या हराम है, हर सरपरस्त के लिए लाजिम है, हर वालिदैन के लिए लाजिम है कि उनके ऊपर बारीकी से नजर रखें। हमारा बच्चा कहाँ जा रहा है, किनके साथ इसको उठना बैठना। फरमा दिया यूं नहीं ना आम ना आउनु मास साबिती है, ईमान वालों सच्चों की सोहबत सच्चों की संगत इख्तियार करो। आज बड़ा अफसोस होता है, बहुत सारी हमारी बहनें कहती है कि मेरा शोहर शराबी है और दोस्तों की सोहबत में उसने ये गुनाह का काम किया है, उसका इतकार किया है। अफसोस की बात, हमारे लिए जरूरी है कि हम एक ऐसा सेहतमंद माशरा बनाएं,
हम इस मायूब चीज को हम अपने नशावर चीजों से अपने भाइयों को और बहनों को पाक और साफ करने की कोशिश करें। हमारी बहनों के लिए भी जरूरी है, हमारे भाइयों के लिए भी जरूरी है कि जो ऐसी नशावर चीजें इस्तेमाल करते हैं उनको आप अपने से दूर करें। अलामत है उन्हें टोके बार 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 को टोकते जाओ, ये बुरी चीज है, इसे किनारा कशिया क्या करें, ये बुरी चीज है, इसे आप भूल जाए, ये बुरी चीज है, ये हमारे माशराती निजाम के लिए कैंसर का काम करती है, तबाह और बर्बाद कर देती है। रिजाने ग्राम में बच्चों का बचपन इनसे छीन लिया जाता, हमारी बहनों की जवानी छीन ली जाती है। रिजाने मोहतरम बड़े ही अदब और एहतराम के साथ मैं आपकी बारगाह में आपके पास पैगाम मैं पेश करता हूँ, दरख्वास्त पेश करता हूँ कि आप मिलजुल कर एक सेहतमंद माशरे को बनाने के लिए कोशिश करें। अल्लाह ताला की बारगाह में मैं दुआ करता हूँ और आए कायनात हमारा सिरत मुबारक की गोशों को सुनना अपनी बारगाह में कुलिय तस्मिया फरमाए। कहने वाले सुनने वाले तमाम ही हजरात को अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारा इस महफिल को मुनक्किद करना, अल्लाह ताला से हमारे लिए निजात का दरिया बनाए। अल्लाह ताला आखिरत के लिए इस महफिल को हमारे लिए मजाक का दरिया बनाए, जखीरा बनाए। अल्लाह ताला हमारे ईमान को तफवीत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारी जिंदगियों को हर नशा और चीजों से पाक और साफ फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तो फिर कबूलियत का शक्का अता फरमाए। وصلى الله تعالى على خير سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.